I love you. तुम पागल हो क्या? मैं शादीशुदा हूँ, मेरा पति है और एक बॉयफ्रेंड भी है ऑफिस में, और मेरा एक्स बॉयफ्रेंड मेरे पड़ोस में रहता है, और कल ही मेरे बॉस ने मुझे प्रपोज किया है और मैं उन्हें मना नहीं कर सकती, और वैसे भी मेरा स्कूल फ्रेंड के साथ सीरियस मैटर है। देख ले कहीं एडजस्ट होता हूँ। उतर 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 साले उतर उतर, तेरे बाप की गाड़ी है का, उतर उतर, मेरे बाप की गाड़ी, उतर उतर। आँखों में आंसू लेकर होठों से मुस्कुराए, हम जैसे जी रहे हैं कोई जी के तो बताए, हम जैसे जी रहे हैं कोई जी के तो बताए। तुझको जी भर के मैं देखूं मुझे हक है, बस यूं ही देखता जाऊं मुझे हक है।小朋友，你是否有很多问号？哎呦我的妈！你别笑！我太难了。你有什么可豪横的？哎呦我的妈！Oh no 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 no! तो लग गए हम तेरी मोहब्बत में। बाबू ये चलिए ना, पकड़ मेरे को जानता नहीं है ये। पकड़ मेरे को साले, पकड़ नहीं मेरे को जान, ये पकड़ नहीं रे बाबा, चलिए ना पकड़ मेरे को। मैं तेरा खून पी जाऊंगा। रुक, बताता हूँ तेरे को। नीचे उतर, उतर नीचे। आज तो तू गया। अरे अरे कुत्ते पागल हो गए क्या? मैं तो मजाक कर रहा था, भाई है तू मेरा भाई। मेरी लड़ाई हो गई है।你别笑，做一个专业的演员吧。No no no! लॉकडाउन 21 दिन का और राशन 3 महीने का। कुछ तो गड़बड़ जरूर है।
नंबर दे के जा। क्यों, नशे में है क्या? ए मोय नहीं पता, तू मुझे देख के ऐसी मोय नंबर चाहिए भगवान कसम। हाँ। अंजले, अरे अंजले, अंजले, अरे अंजले, मैं तुम्हें, तू मुझे, मैं तुम्हें, तू मुझे, मैं तुम्हें, तू मुझे, अंजले, अरे अंजले, अंजले मैं तुम्हारे बगैर जिंदगी की तलाश में हम मौत के मुझे तुम्हें कुछ बताना है। बोलो क्या बात है? हमारे साथ शादी करने से पहले मेरा एक बॉयफ्रेंड था और मेरा उसके साथ एक बच्चा भी है। मुझे माफ कर। I can do it! You got a fucking hard guy. Man, I gotta start working out. Hey. And his name is John C. No, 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 no. गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला चश्मा, अरे गोरे गोरे मुखड़े पे काला काला। I owed him up. Yeah.